एक रोशन सुबह कैटी म्याऊ और अम्मा म्याऊ बगीचे में खेल रही थीं। फूलों की खुशबू। कैटी ने एक रंगीन फूल सूंघा और अम्मा म्याऊ ने प्यार से मुस्कुराकर उसे देखा। अचानक आसमान से एक चमकता हुआ तारा जमीन की तरफ गिरने लगा। वह तारा घास पर आकर रुका, रोशनी से चमकता हुआ, और दोनों हैरत से देखने लगीं। अम्मा म्याऊ ने कहा, बेटी, यह कोई आम तारा नहीं, इसमें शहर की रोशनी छुपी है। कैटी, टूटी खरगोश और डैनी बतख तारे के करीब आ गए। कैटी ने तारे के अंदर से एक सुनहरा लॉकेट निकाला। मिस्टर उल्लू पेड़ की शाख पर बैठकर कहने लगे, सब दोस्त जादुई जंगल के रास्ते पर सफर शुरू करते हैं। अचानक झाड़ियों के पीछे से फ्लैश लोमड़ी निकल आया और लॉकेट छीनने की कोशिश की। कैटी ने चालाकी से लॉकेट अपनी पीठ के पीछे छुपा लिया। अम्मा म्याऊ ने मुस्कुराकर कहा, बेटी, गुस्से से नहीं, होशियारी से जीतो। आखिरकार वे ख्वाबों के मीनार के सामने खड़े हो गए। मायूस फ्लैश लोमड़ी पीछे हट गया और सबने अपना सफर जारी रखा। जैसे ही कैटी ने लॉकेट मीनार में रखा, सुनहरी रोशनी फैल गई और शहर के सारे रंग वापस आ गए। दोस्ती और हिम्मत के साथ कैटी म्याऊ और अम्मा म्याऊ ने शहर की रोशनी बचा ली। जब हम साथ हों, कोई भी सफर मुश्किल नहीं लगता। रोशनी वापस आ गई और दिल भी खुशियों से भर गया। दोस्त साथ हों तो हर रास्ता आसान लगता है। सन सिटी के साहिल पर नरम धूप में कैटी म्याऊ और अम्मा म्याऊ धीरे धीरे टहल रही थीं। कैटी रेत में अपने नन्हे कदमों के निशान देखकर मुस्कुरा रही थी। अचानक लूली लेडीबग आई, हाथ में एक पुराना और थोड़ा सा फटा हुआ खजाने का नक्शा लिए। कैटी ने नक्शा दोनों पंजों से पकड़ा। उस पर जमी रेत झाड़ी और आंखों में चमक आ गई। कैटी उत्साह से बोली, वाह, ये तो खजाने का नक्शा है। अम्मा, चले ना। अम्मा म्याऊ मुस्कुराकर उसे देख रही थीं। अम्मा म्याऊ ने नरमी से कहा, बेटी, खजाना तब कीमती है जब सब में बांटा जाए। समुंदर की हवा चल रही थी। लूली लेडीबग आगे उड़ती जा रही थी और कैटी म्याऊ और अम्मा म्याऊ कश्ती की तरफ बढ़ रही थीं। कश्ती शांत नीले पानी पर चल रही थी। सूरज की किरणें समुंदर पर सुनहरी झलक डाल रही थीं। एक चट्टान पर बैठा स्मोकी केकड़ा हाथ हिला रहा था। पीछे समुंदर चमक रहा था और सूरज की रोशनी मंजर को गर्म बना रही थी। कैटी खुशी से सिर हिलाकर मुस्कुराई और अम्मा म्याऊ उसके साथ खड़ी मुस्कुरा रही थी। पीछे समुंदर की लहरें। अम्मा म्याऊ ने प्यार से कैटी को कश्ती में बैठाया और स्मोकी केकड़ा पहले से ही अंदर इंतजार कर रहा था। पानी पर सूरज की रोशनी झलक रही थी। अम्मा म्याऊ और कैटी रेतीले साहिल पर उतरे और स्मोकी केकड़ा खुशी से पंजा हिला रहा था। नारियल के पेड़ हवा में झूम रहे थे और किनारे पर सीपियां चमक रही थीं। कैटी ने दूर द्वीप की तरफ इशारा किया और अम्मा म्याऊ मुस्कुराकर कश्ती चला रही थीं। ऊपर समुद्री परिंदे उड़ रहे थे और समुंदर चमक रहा था। अम्मा म्याऊ ने प्यार से कैटी की तरफ देखा और पंजे में एक पुराना खजाने का नक्शा थाम रखा था। अम्मा म्याऊ छोटी लकड़ी की कश्ती चला रही थी और कैटी साथ बैठी खुशी से समुंदर को देख रही थी। सुनहरा सूरज डूबते हुए पानी पर झलक रहा था। अम्मा म्याऊ और कैटी रेतीले साहिल पर साथ साथ चल रही थीं। पीछे नन्हे नन्हे पंजों के निशान बन रहे थे। अम्मा म्याऊ और कैटी एक बड़े नारियल के पेड़ के नीचे बैठी थीं। एक ठंडा नारियल का जूस 2 स्ट्रॉ से पी रही थीं। पीछे अम्मा म्याऊ और कैटी एक छुपी हुई गुफा में पहुंची, जहां रंग बिरंगे क्रिस्टल चमक रहे थे। अम्मा म्याऊ और कैटी एक छोटी लकड़ी की कश्ती में सुनहरे सूरज डूबते समुंदर पर सफर कर रही थीं। अम्मा म्याऊ और कैटी चमकते झरने के किनारे खड़ी थीं। धुंध में बनता हुआ खूबसूरत इंद्रधनुष देख रही थीं। अम्मा म्याऊ और कैटी रेतीले साहिल पर सूरज ढलते वक्त साथ साथ चल रही थीं। पीछे उनके पंजों के निशान बन रहे थे। नरम लहरें किनारे को छू रही थीं। अम्मा म्याऊ और कैटी हरी पहाड़ी पर रात के समय बैठी आसमान के चमकते तारों और रोशन चांद को देख रही थीं। अम्मा म्याऊ और कैटी सुनहरे साहिल पर सूरज डूबते वक्त धीरे धीरे चल रही थीं। नरम रेत में उनके पंजों के निशान रह गए। अम्मा म्याऊ और कैटी हरी घास वाली पहाड़ी के ऊपर बैठी शाम के आसमान में निकलते पहले तारों को देख रही थीं। अम्मा म्याऊ और कैटी रेतीले साहिल पर सूरज निकलने के समय साथ साथ चल रही थीं। पीछे नन्हे नन्हे पंजों के निशान बन रहे थे। समुंदर की नरम लहरें। अम्मा म्याऊ और कैटी हरी पहाड़ी पर बैठी शहर के सुनहरे सूरज ढलते नजारे को देख रही थीं। आसपास जुगनू रोशनी बिखेर रहे थे और आसमान नारंगी और जामुनी रंगों में ढल रहा था।
दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद आई तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि अगला मजेदार एडवेंचर आप मिस न करें।